हेलो दोस्तों, मेरी किचन में आपका स्वागत है। आज मैं सत्तू की कचौड़ी बनाने जा रही हूँ, जिसे बहुत सारे लोग मोहनी के नाम से जानते हैं। तो चलिए शुरू करें मोहनी बनाना। मोहनी बनाने में हमें जो जो लगा वो सब हम देख लेते हैं। ये है सत्तू, हरा मिर्ची, नींबू, नमक, लाल मिर्ची, काला जीरा, अजवाइन। मोहनी बनाने में जो फिलिंग हम तैयार करेंगे उसके लिए हम सत्तू लेना पड़ेगा। पहले सत्तू ले रहे हैं एक बड़ा सा बर्तन में। साथ में नमक, मिर्ची पाउडर, काला जीरा, अजवाइन, हरा मिर्ची, सरसों का तेल, खट्टे के लिए एक नींबू। सबको अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। ये मेरा मोहनी में भरने के लिए मसाला तैयार है। ये थोड़ा नरम ही सानेंगे हम लोग ताकि ये निकले ना। सत्तू देखिए नरम सॉफ्ट है। ये मेरा पूरी तरीके से भरने के लिए तैयार है। अब हम आटा गूंदने चलते हैं। काला जीरा और रिफाइन ऑयल लेंगे। आटा में हम रिफाइन ऑयल दे रहे हैं। नमक, काला जीरा और खाने का सोडा भी। इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे। इसको हाथ से मसल मसल के मिलाना है। ये देखिए मेरा आटा गूंद के रेडी है। अब इसमें हम फिलिंग करेंगे। तो हम छोटी सी लोई लेते हैं। इतना छोटा लोई लेंगे। लोई तैयार है। तेल गरम करने के लिए चढ़ा दिए हैं और ये सारे पेड़े मेरे तैयार है। अब इसको हम हाथ से फ्लैट करेंगे। थोड़ा थोड़ा आटा की मदद से हाथ से इसे फ्लैट करेंगे। तेल मेरा अच्छे से गर्म हो रहा है। मोहनी को एकदम लो फ्लेम में इसको तलना है। गरम हो गया तो इसमें एक एक करके डालेंगे। तेल एकदम मीडियम हॉट होना चाहिए ताकि मेरा मोहनी जले नहीं। एकदम मीडियम लो में इसको छानेंगे। एक बार में 2-3 अपने हिसाब से दे दीजिए। घुमा के तल सकते हैं। मोहनी को देखिए हम गोल्डन ब्राउन होने तक भाजेंगे। तो घुमा के सेकना जरूरी है, नहीं तो अंदर तक कच्चा रह जाएगा। ये मोहनी मेरा हो गया है। इसको निकाल देंगे पूरा। अब मेरा पूरा मोहनी बन गया है। अब हम आगे सर्व करने की ओर बढ़ रहे हैं।
ये मेरा सत्तू का कचौड़ी बनके तैयार है, जिसे मोहनी भी कहते हैं। हम सत्तू के कचौड़ी को टमाटर की मीठी चटनी, बैगन का भरता सबके साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये बैगन का भरता मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ से लिंक ले सकते हैं। ये मेरी बनाई हुई रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में अपने दोस्तों रिलेटिव्स को शेयर भी करें। अगले वीडियो में फिर नए रेसिपी के साथ हम हाजिर होंगे।